जंगल में ये आवाज आपकी जान भी ले सकती है। जो सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना। नंबर 3, सबसे पहले अगर आप जंगल में किसी तालाब के आसपास हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से जितना दूर हो सकता है भाग जाओ, क्योंकि वो एक क्रोकोडाइल की आवाज थी जो आपके आसपास ही मौजूद था, जो कभी भी बाहर निकल सकता था। नंबर 2, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपको ये प्यारी सी आवाज सुनाई दे तो तुरंत वहाँ किसी पेड़ पर चढ़ जाओ। और हाँ, इसे इंसानों की आवाज समझने की गलती बिल्कुल मत करना, नहीं तो वो आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि वो एक हाइनास के ग्रुप की आवाज थी जो कि एक दूसरे से बोल रहे हैं कि उनका अगला शिकार यानी कि तुम उन्हें मिल चुके हो। नंबर 1, फाइनली इस आवाज को सुनने के बाद तो आपका जिया करने लगेगा। दरअसल ये एक हिप्पोपोटेमस का साउंड था जिसके इलाके में आपने कदम रख दिया है, और आपके साथ क्या करना है ये वही तय करेगा।